जी, ये मेहरान आई है हमारे पास, ठीक है। इसके अंदर मैं आपको इसका फ़ॉल्ट बताऊंगा कि इसका फ़ॉल्ट क्या है। इसका बेसिकली ये है कि इसकी क्रैंक आवाज़ है। तो मैं आपको इसकी क्रैंक की आवाज़ भी सुनाऊंगा कि किस तरह होती है। ये अभी इसकी गाड़ी हम ये स्टार्ट करेंगे तो उसके बाद मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाऊंगा, क्रैंक की आवाज़ किस तरह होती है। तो गाड़ी स्टार्ट हो गई है जी। ये जो बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है तो ये इसकी क्रैंक की आवाज़ है। ये इसलिए आवाज़ कर जाती है क्योंकि चल चल के साइज़ डाउन हो जाता है क्रैंक का, पार्ट्स की लिमिट पूरी हो चुकी होती है जिसकी वजह से ये आवाज़ करती है। और इसके लिए इसका इंजन खोलना पड़ता है मुकम्मल। और बेसिकली वो ओवरऑलिंग के ज़िम्मे में ही आ जाता है।